सवा के चावल की रोटी बनाने के लिए यहाँ पे सवा के चावल ले लेंगे, उसमें थोड़ा-सा हरा धनिया, थोड़ी-सी हरी मिर्ची और थोड़ा-सा ना एक उबला हुआ आलू डाल देंगे और नमक डाल देंगे। इसे हल्का गुनगुना पानी डालकर ऐसे मिलाकर रख देंगे। उसके बाद थोड़ी देर बाद हम इसे अच्छे से एक थाली में डालकर इसे मसल-मसल कर अच्छे से एक सॉफ्ट आटा तैयार कर लेंगे। गुनगुना में ही करना है, ज़्यादा ठंडा होने नहीं देना है। और ये देखिए लोई तोड़ेंगे रोटी बनाने के लिए और उसके बाद एक झिल्ली में ऐसे पॉलीथीन में तेल लगा देंगे और इसको ऐसे हाथों से फैलाएँगे। चाहे तो अब इसके ऊपर एक पॉलीथीन रख के इसे ऐसे बेल भी सकते हैं। तवा को गरम करेंगे और हल्का-सा तेल लगाकर इसे हम सेंकने के लिए डाल देंगे। ये देखिए तेल या घी जो भी आपको पसंद है वो लगा सकते हैं। ये नवरात्रि स्पेशल रेसिपी दोस्तों। नमक जो है सेंधा नमक डालिए और इसका देखिए रोटी को हम आगे पीछे से अच्छे से उलट-पलट कर सेंक लेंगे। आपका फटाफट से फलाहारी रोटी बनकर तैयार है। इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा नवरात्रि में और कैसी लगी ये रेसिपी बताइएगा। फुल रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।